इस वीडियो में आपको हम दिखाने वाले बताने वाले दे सकते हैं। अगर आपके बाइक या स्कूटी में ऐसी दिक्कत आती है, अगले टायर से बहुत बुरी तरीके से आवाज़ आती है, किट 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 इस तरीके से अगर आवाज़ आती है, दे सकते हैं कि वो किस चीज़ की आवाज़ है। चलो आपको हम दिखा रहे हैं, बता रहे हैं। दे सकते हैं जो ब्रेक्स की गूंज होती है, गूंज टूट गई, जिसे स्प्रिंग बोलते हैं। दे सकते हैं आप इस तरह से होती है स्प्रिंग। दे सकते हैं एक दूसरी लग रही है, इसमें दो लगती हैं। दे सकते हैं एक ऊपर एक नीचे। ये अंदर साइड लग के चलती है। दे सकते हैं यहाँ पे निशान भी आ गए जहाँ जहाँ ये लग के चलती है दोस्तों। दे सकते हैं बहुत बुरी तरीके से आवाज़ आती है दोस्तों। अगर आपके बाइक में दिक्कत हो तो आप टायर खुलवा के उसे चेक करवाएं।